वो सुंदर भारतीय चिड़िया अपने भोजन की तलाश में इधर उधर फुदक रही हैं और आकाश में भगवान सूर्यदेव अपनी प्रतिभा को बिखेर रहे हैं। ऐसे सद्गुरु गायत्री मंत्र के देवता भगवान सूर्यदेव और जगत जननी पृथ्वी माता को मैं सादर साष्टांग दंडवत प्रणाम करता हूँ। जय हिंद, जय भारत माता।